अस्सलाम वालेकुम भाइयों। अगर आप लोग के फ़ोन में ईयरफोन मोड लग गया है तो उसको कैसे ठीक करना है, आइए हम आप लोग को बता दें वीडियो में। सबसे जैसे जो आपने थंबनेल पे देखा था वही वाला। तो उसके लिए कुछ नहीं करना, आपको सिंपल सा अपने प्ले स्टोर ओपन करना है। वहाँ पे सर्च करना है ईयरफोन मोड ऑफ, ऐसे ही टाइप करके सर्च कर लेना है। उसके बाद आ जाएगा। और ये जो देख रहे हो दूसरा वाला, ये ऊपर वाला नहीं, ये दूसरा वाला है। इसको करना है, इसको डाउनलोड पे लगा देना है। जब तक डाउनलोड हो रहा, आप लोग हमारे वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसी बहुत सारी जानकारी देता रहता हूँ छोटे छोटी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखना जब तक मेरा डाउनलोड हो रहा है। 3% अभी हो जाएगा जल्दी ही। तो आप लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया हो तो आगे बढ़ते हैं फिर। इसको ओपन, मेरा डाउनलोड हो गया फाइनली। इसको ओपन करते हैं। लोडिंग लेने में थोड़ा टाइम लगेगा। भाई कमेंट भी कर दिया करो किस टॉपिक की वीडियो चाहिए, क्या से ठीक करना है। मैं सब पे वीडियो बनाता रहूँगा, आप लोग कमेंट भी कर दिया करना। इसको फाइनली ओपन करते हैं, ऐसा आ जाएगा। बट यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको जो परमिशन मांगेगा उसको अलाउ करना है। अभी किसी चीज़ पे टैप नहीं करना है, अलाउ अलाउ करना है। उसके बाद आ जाएगा वो नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट देख रहे हो ना रेड कलर, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा। देखो बगल ईयरफोन बना है और मोबाइल बना है, तो ईयरफोन पे नहीं टैप करना। ईयरफोन तो पहले से लगा रहेगा, आपको मोबाइल पे टैप करना है। क्योंकि मेरा तो लगा नहीं है मेरे फ़ोन में, बट आप लोग के लगा होगा तो वो उस पर टैप करना। क्योंकि मैंने बहुत लोग का फ़ोन बनाया, इसी के जरिए बहुत लोग का फ़ोन ठीक हो गया। आप लोग को बता रहा हूँ, अगर ये ना काम आए तो भाई दूसरा ट्रिक बता रहा हूँ। वो जो ईयरफोन होता है नहीं, लीड जिसको पहले बोलते हैं, उसको आप अपने मोबाइल में लगा के चेक करना है। उसको लगाना है, ठीक हो जाएगा। ब्लूटूथ वाला नहीं, जो एक दूसरा होता है ईयरफोन, उसको लगाना है, ठीक हो जाएगा मोबाइल।